अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद आसिफ खान और आपको वेलकम करता हूं आपके अपने चैनल बर्ड्स माई लाइफ में। दोस्तों आज का जो मेरे वीडियो बनाने का टॉपिक है कि वो टॉपिक ये है कि मैं आज आपको बताने वाला हूं इस वीडियो में कि आप लोगों ने कॉलोनी कैसे तैयार करनी है, वो भी समर सीज़न में भी जो काम आए और विंटर में भी जो काम आए दोस्तों। यानी गर्मियों में जो ठंडी हो, सर्दियों में जो गर्म हो। तो दोस्तों यही मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो एंड तक लाजमी देखें दोस्तों। तो दोस्तों ये कॉलोनी मैंने बनाई है, कुछ इस हिसाब से भी कंप्लीट काम तो नहीं हुआ, ये मैंने बस वैसे ही इसके अंदर ये छोड़ दिए हैं। ये आप देख सकते हैं, ये दरवाज़ा मैंने लगाया है जिसकी फी यहाँ से लेके यहाँ तक जो चौड़ाई है ये तकरीबन 4 फीट है और जो इसकी ऊंचाई है ये 7 फीट है। तो यहाँ पे मैंने बंद करने के लिए इसमें लकड़ी वगैरह डाल दी ताकि तोता कहीं से निकल ना जाए। तो दोस्तों सबसे पहले ये मैं आपको बता दूं कि इसके ऊपर जो मैंने लगाया, हम अपनी ज़बान में इसको काना बोलते हैं। काना पता नहीं आप लोग की ज़बान में आप क्या बोलते हैं, जो भी है ये मैं आपको दिखा दूँ। उसके बाद जितनी भी लकड़ियाँ थी उसके नीचे मैंने लगा दी हैं, ये आप देख सकते हैं। ये सबसे पहले मैंने एक गार्डर लगाया, उसके बाद ये गार्डर 2 हो गए, उसके बाद ये 3 हो गए दोस्तों, उसके बाद ये वाला गार्डर 4 हो गए, उसके बाद पहले वाला 5। यहाँ से मैंने 5 गार्डर इसको लगाए हैं। उसके बाद इसकी जो लंबाई है कॉलोनी की ये 30 फीट है और जो इसकी चौड़ाई है ये तकरीबन 15 से 16 फीट है दोस्तों। तो दोस्तों आपने क्या करना है, जब भी आपने कॉलोनी या कोई चीज़ तैयार करनी है इस तरह की, तो ये ऊपर यानी 2.5 फीट हर साइड से 2.5 फीट, ये देखिए आप देख सकते हैं। ये बिल्कुल जितनी भी जगह है सब की सब मैंने, ये आप देख सकते हैं, ये तकरीबन 2.5 फीट ऊंचाई में ये मैंने ऊपर से छोड़ दिया वेंटिलेशन के लिए, ये आप देख सकते हैं। और यहाँ पे मैंने आके ये देख सकते हैं, यहाँ पे ये भी वेंटिलेशन के लिए मैंने कंप्लीट जगह छोड़ दी है। और ये भी जाली, ये यहाँ वेंटिलेशन यहाँ से इजीली यानी कि हवा का क्रॉसिंग हो सके। और ये देखिए जगह जो मैंने बनाई है ये इसलिए मैंने बनाई, मैं आपको दिखाता हूँ इसका व्यू। ये देखें दोस्तों बाहर से कुछ इस तरह का व्यू है। हाँ एक और बात, ये मैंने जाली लगाई है, ये वाली छोटे सुराख वाली जाली लगाई है, ठीक है ना, ताकि कोई भी बर्ड यहाँ से आके पकड़ के बैठे और उसको ठंडी हवा लगे। जो ये वाली जाली लगाई, पीछे जाली आपको नज़र आ रही छोटे सुराखों वाली, ये डबल जाली मैंने लगाई है। ये लकड़ी के मैंने पल्ले बनवाए थे, ये देख सकते हैं। ये पीछे वाली जाली जो मैंने ली है ये मुझे 195 रुपये फीट के हिसाब से मिली है, कमांडो जाली इसको बोलते हैं। और फ्रंट पर ये जाली मैंने ली है 60 रुपये फीट के हिसाब से, ये 5 फुट भर में है। ये देखें, ये पीछे दरख्त हैं ये वाले, ये पीछे देख लें, यहाँ से नाला गुजरता है नहर कचोटी का, ये बिल्कुल साथ ही अटैच है। ये दरख्त देखें, ये देखें, ये देखें, ये देखें, हर साइड से। ये पीछे भी एक आम का दरख्त है, ये देख सकते हैं ऊपर छत के ऊपर, यानी कि जितने भी ये मैंने कॉलोनी बनाई है ना, वो वाला आम और ये वाले दरख्त जितने भी हैं सब दरख्त ये इसके ऊपर बिल्कुल लेटे हुए यानी कि झपटे हुए हैं सब के सब। तो ये ठंडी जगह है बहुत ज़्यादा। और ये पीछे आप देख सकते हैं ये खुले प्लाट्स हैं, ये देख सकते हैं, ये एंड तक कोई मकान वगैरह कोई भी नहीं है, ये खुले प्लाट्स हैं। तो यहाँ से ताज़ा हवा आती है यहाँ पे अंदर। ये देख सकते यहाँ पे फ़िलहाल मैंने ये देख सकते हैं काठे और कॉकटेल मैंने लगाया हुआ है, ये देख सकते हैं कॉकटेल खुले हैं सब और काठे भी खुले हैं। तो ये दोस्त कई मुझसे ये पूछते हैं कि ये फ़ाइट नहीं करते आपस में, यार फ़ाइट करते हैं ठीक है, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं करते क्योंकि ये कम अज़ कम मेरे पास 1.5 से 2 साल से इकट्ठे हैं सब के सब। ये काठे तो मैंने परचेज़ किए हैं ये सब के सब, लेकिन ये फ़ाइट नहीं करते क्योंकि जगह बहुत ज़्यादा खुली है ना, तो इसलिए ये डिस्टर्ब नहीं होते। अगर जगह तंग हो फिर फाइट करते हैं। अभी देखिए ये मैंने स्टिक हर साइड से स्टिक्स लगाई हैं, ये देख सकते हैं आप, ये आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा स्टिक्स मैंने लगाई हैं और भी मैंने लगानी। अभी काम स्टार्ट करना, ये नीचे देखें ये नीम के पत्ते वगैरह सब कुछ मैंने डाले हुए हैं, ये फीड इनकी हो गई, ये पानी दाना। उसके बाद ये काठा आप देख सकते हैं तकरीबन 23 पेयर मैंने अभी परचेज़ किए हैं, ये भी हैं वो भी हैं, उधर भी बैठे हैं, ये भी हैं, ये भी हैं, एक राका में बैठा हुआ है। ये सब केजेस में मैंने अभी लगाने 1 बाई 1, ये आप देख सकते हैं।
तो अभी इसका काम कंप्लीट नहीं हुआ कॉलोनी का। इंशाल्लाह ताला जैसे ही कंप्लीट होगा आपके साथ मैं वीडियो शेयर करता रहूँगा, इनका रिज़ल्ट वगैरह सब कुछ। एक और बात, यहाँ पे कम से कम 2-3 दिन हो गए हैं मैंने यहाँ पे शिफ्ट की है, ठीक है ना। ये कॉलोनी पहले मेरे पास दूसरी कॉलोनी थी, उसके ऊपर यानी कि जो छत थी वो थी चादर की, तो बहुत ज़्यादा हीट होती थी गर्मियों में। ये बॉक्स मैंने ऐसे ही आके लगा दी यहाँ पे। और दूसरा तीसरा दिन उम्मीद तो इसमें, एक सेकंड में आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे भी इन्होंने ब्रीडिंग स्टार्ट कर दिया। तीसरे दिन में इन्होंने बॉक्स वगैरह पकड़ लिए हैं सब, इनके अंदर यानी कि कॉकटेल वगैरह जितने भी हैं ये सब के सब बिल्डर पेयर्स आए मेरे पास, ये देख सकते हैं आप। जो मैंने बॉक्स ऐसे ही रख दिए हैं, ये देखें। तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही था कि बस जिन दोस्तों का कोई भी सवाल हो आप मुझसे सवाल कर सकते हैं, किसी भी किस्म का कोई सवाल हो। वीडियो बनाने का मकसद यही था कि गर्मियों में आप किस तरह यानी कि कम पैसों में ना एसी ना कोई चीज़ आप लें, और उसके बाद बर्ड्स के लिए यानी कि माहौल भी सही बने। ये जगह देख बहुत ज़्यादा ठंड होती है यहाँ पे, यानी कि सही गर्मियाँ जब होती हैं उस वक्त भी टेम्परेचर जो होता है 28 होता है, 27 28। ये देखें। उम्मीद है दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स कीजिए। किसी दोस्त का कोई भी सवाल है तो जो दोस्त इस चैनल पे न्यू है उनसे रिक्वेस्ट है कि उस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बने बेल आइकन पे भी क्लिक कर लें, ताकि कोई भी मालूमाती वीडियो अपलोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए दोस्तों। तो नेक्स्ट वीडियो तक दीजिए इजाज़त। अपने दोस्त मोहम्मद आसिफ खान को अस्सलाम वालेकुम।